हम सब करने वाले हैं। और आंटी हमें एक्शन कामेन के साथ स्टेज शेयर करने का मौका मिलेगा। स्टेज शेयर करने का मौका मुझे ही मिलेगा क्योंकि सबसे अच्छा परफॉर्मेंस मेरा ही होने वाला है। तुम चुप हो जाओ बचाओ। मॉम, आप मुझे किसी भी हालत में एक्शन कामेन का सूट ला कर दो। मुझे सूट चाहिए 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 चाहिए। शिनचान, तुम्हें सूट तो नहीं मगर फटके जरूर मिलेंगे। मैं तो कह रही हूँ दे ही दीजिए आंटी। मेरी मम्मी होती तो अब तक दे दी होती। सूट चाहिए सूट चाहिए सूट चाहिए सूट चाहिए। आ रहा हूँ। मैंने बहुत बड़ी गलती की है, मुझे माफ कर दीजिए। प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। अरे अरे, पहले गलती तो बता दो। नहीं, पहले मुझे माफ कीजिए। अब इन्हें क्या चाहिए? मित्सी, इन्हें माफी चाहिए। ये शिबाटा हॉस्पिटल के गायनोकोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड डॉक्टर हैं। शिबाटा हॉस्पिटल का नाम कहीं सुना है? शिनचान का जन्म भी उसी हॉस्पिटल में हुआ था। हाँ? इस बच्चे को देख रहे हैं आप? ये बच्चा आपका ही है। क्या? हैरी, क्या ये सच है? मेरा मतलब ये आप दोनों का बच्चा है। क्या हम अंदर बैठकर बात कर सकते हैं? देखिए, मेरा नाम है चियोमे हेसुका गोरे और ये है चिंजो। हेलो, मैं हूँ शिनचान नोहारा। योरोची कोबी। योरोची कोबी क्या होता है? ये लोगों से मिलने का मेरा अपना तरीका है। वाह मॉम, सूप और ये कुकीज बहुत अच्छे। लगता है आप भी मॉम की तरह खाने की शौकीन हो। शिनचान, शिनचैन, तुम्हारे दोस्त तुम्हारा बाहर इंतजार कर रहे हैं। अच्छा ठीक है, ये कुकीज ले जाओ और चिंजो को भी बाहर खेलने ले जाओ। क्या मैं बाहर खेलने जा सकता हूँ? हाँ हाँ, क्यों नहीं। शिनचान, संभल के खेलना। हाँ? हाँ तो मैडम, आप बच्चे के बारे में कुछ कह रही थी। हाँ? नोहरा जी, आपका बच्चा हमारी गलती से मिसेस सेसुका कुरे के बच्चे से बदल गया था। क्या? ये क्या कह रहे हो तुम? मुझे भी पहले यही लगता था। मुझे इनकी बात पर यकीन नहीं था, पर जब मैंने डीएनए रिजल्ट देखा तो मुझे यकीन हो गया। हाँ? कि चिंजू आपका बेटा है और शिनचान मेरा बेटा है। ये बात बिल्कुल सच है। हेलो, मेरा नाम है चिंजो हेसुगा कोरे और आप सबको योरोची कोबी। सही कहा ना मैंने? शिनचान, तुम इसे भी अपने जैसा बना दोगे क्या? क्या तुम हमारा ग्रुप ज्वाइन करोगे? एक्शन कामेन। सब ठीक है। जब हम एक साथ आते हैं तो हर चीज होती है। चाहे कुछ हो या न हो, हम सब एक दूसरे के लिए काफी है। अच्छा दोस्तों, मुझे जाना होगा, नहीं तो मैं समर कैंप के लिए लेट हो जाऊंगा। मुझे भी मेरे अंकल के घर जाना है। घर जाकर तैयार होना है क्योंकि उन्होंने लंच पर बुलाया है। के लिए पिज्जा अंकल ने खाने पे मुझे बुलाया है, तुम्हें नहीं। शिनचान, मैं भी निकलता हूँ। फ्रेंड। नानी, क्या हुआ तुम्हें? शिनचैन के घर पर जो लेडी आई है, मुझे कुछ अजीब लग रही है। मुझे तो ऐसा लगता है कि कुछ न कुछ गड़बड़ जरूर है। क्या कहा? गड़बड़? और सच कहूँ, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। तुम बहुत डरपोक हो। हॉरर कार्टून देखा था क्या? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि इस घर में कुछ न कुछ अजीब होने वाला है। बॉल बन जाओ, एक्सरसाइज करो। कैच। तुम खाओगे? नहीं। हाँ? नोहारा जी, डिलीवरी के दिन आपने गलती से मुझे मिशेल समझ लिया था और नर्स ने बताया कि वो दूसरे बेड पर है। हाँ। और उसी दिन चिंजो का जन्म हुआ था। ये सच है क्या? हाँ, खुशी के मारे गलती से मैं इनके पास चला गया था। आपको तो गलती करने का बहाना चाहिए। इनसे बड़ी गलती तो हमसे हुई थी और उसी के लिए मैं माफी मांगना चाहता हूँ। इतनी बड़ी गलती कोई कैसे कर सकता है? मैं समझ सकता हूँ, लेकिन उस गलती के बदले मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ। हमें कुछ भी नहीं चाहिए। आप इसे एक बार देख तो लीजिए। अरे, ये तो सोने के बिस्किट हैं। मिस्टर नोहारा, आप इस सोने को बेचकर जिंदगी की हर खुशी खरीद सकते हैं। वैसे बात तो सही है। ये तो बहुत सारे हैं। प्लीज आप इसे रख लीजिए। हमें ये बिल्कुल नहीं चाहिए। ये सोने के बिस्किट ही क्या, आप सोने की खदान भी देंगे तो भी हम मानने को तैयार नहीं कि शिनचान हमारा बेटा नहीं। मैंने भी ऐसे ही रिएक्ट किया था जब डॉक्टर ने मुझे कहा था कि जिंजू मेरा बेटा नहीं है, मगर हमें सच्चाई को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। मुझे लगता है कि आप दोनों को चिंजू को अपना लेना चाहिए। मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम सब मिलकर एक साथ एक फैमिली की तरह इसी घर में रहे। एक फैमिली की तरह? अगर हम सभी इस घर में रहेंगे तो ये मेरे बच्चे के लिए बहुत अच्छा होगा। ये क्या बोले जा रही हो तुम? एक बार बच्चा होने के नाते हम चिंजो को घर पे रख सकते हैं, मगर तुम मेरे घर पे रहने का सोच भी कैसे सकती हो? अगर मैं शिनचैन को यहाँ से ले गई तो वो आप लोगों से